ब्लॉगिंग 2.5 साल से आप कर रहे हैं, ठीक है। 2.5 साल में 1 करोड़ से ऊपर कर लिया कमाई यूट्यूब पे। 1 करोड़ का तो घर ही है। 1 करोड़ से ज्यादा आपने 1 साल में कमाया क्या? और ब्रांड एंडोर्समेंट अलग, तो कितना होगा 1 साल का कमाई? व्यूज में पर मंथ कितना होता पैसा? सर जो YouTube का इनकम है, जो एडसेंस से हमारा था वो 4 से 5 लाख के बीच है। कभी कभी अगर व्यूज अच्छा है तो उससे भी ऊपर जाता है। माने अप्रोक्सीमेटली 12 से 15 लाख महीने का। जी सर। माने कम से कम 2 करोड़ आप छू रहे हैं साल में। जी सर। जू सर्कल में बिलबोर्ड भी लगा हुआ है।